रात के समय छत पर धम धम की आवाज़ आना, मुख्य द्वार खटखटाना, आपका नाम लेकर आवाज़ लगाना। कहा जाता है कि यदि इस तरह की आवाज़ सुनाई दे या कोई भी इस तरह का आवाज़ हो तो उस आवाज़ का कभी भी पीछा ना करें। इन आवाज़ के बारे में आप सिर्फ अपने परिवार में या किसी बुजुर्ग को ही बताएं। यदि आपको रात में 12 बजे से 3 बजे के बीच पायलों की आवाज़ सुनाई दे तो ये आपके लिए शुभ संकेत हो सकता है। इस समय अगर पायलों के चलने की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब आपके घर में माँ लक्ष्मी का आगमन हो रहा है। कहा जाता है कि यदि ऐसी आवाज़ सुनाई दे तो भयभीत होने की बजाय प्रसन्न हो जाएं और मन में माँ लक्ष्मी का ध्यान करके चुपचाप सो जाएं। तो दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय लक्ष्मी माता।